बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में हमने बात करनी है जूनियर क्लर्क की रिज़ल्ट के बारे में। जूनियर क्लर्क के रिज़ल्ट के बारे में बात करनी है, जो कि टेस्ट हुआ था हमारा 1 जून 2025 को। हमारा जो टेस्ट हुआ था जूनियर क्लर्क का, जो क्लब टेस्ट कौन सा था, क्लब टेस्ट हुआ था, जिसमें जूनियर क्लर्क की एक पोस्ट थी फूड डिपार्टमेंट एंड वेलफेयर में लाहौर, और दूसरा हमारे पास थी जो असिस्टेंट कमिश्नर रावलपिंडी है। असिस्टेंट कमिश्नर रावलपिंडी में जो पोस्टें आई थी, उसके जो रिज़ल्ट में जूनियर क्लर्क जिसने अप्लाई किया था उसका रिज़ल्ट, इसमें कैंडिडेट थे 600 के करीब हमारे पास जो टोटल अप्लाई था। और जो जूनियर क्लर्क का था वेलफेयर डिपार्टमेंट में 9200 और समथिंग कुछ सीट्स थी, जबकि जो इसके पोस्ट थी वो 45 थी, 25 मेरिट की थी। और जबकि जो इसमें थी 9000 में, इसमें हमारे पास थी 25 टोटल सीट्स थी और 12 मेरिट की थी। आज की वीडियो में इंशाल्लाह मेरिट के बारे में और रिज़ल्ट के बारे में हम बात करेंगे कि रिज़ल्ट कब आएगा और मेरिट इसका क्या, दोनों का क्या बन सकता है। सबसे पहले हम बात करते हैं जो असिस्टेंट कमिश्नर की पोस्टें हैं, उसके रिज़ल्ट, उसकी मेरिट के बारे में, फिर लास्ट पे रिज़ल्ट के बारे में बात करेंगे दोनों के। असिस्टेंट कमिश्नर का सीटें कम थी, 600 सीट थी, तो इसका मेरिट रहना है हाई। इसका हाई मेरिट रहेगा क्योंकि लड़कों ने मेहनत की, 600 सीटें हैं और ये पोस्ट भी पहले से आई थी, 2024 में आई हुई थी, तब अप्लाई किया था। तो इसका जो मेरिट बन सकता है, मेरे ख्याल में मेरिट इसका जो बनेगा, और जैसे पेपर था उसमें 60 से लेकर 60 to 65 के करीब इसका मेरिट बनेगा। जो जूनियर क्लर्क हैं असिस्टेंट कमिश्नर के ऑफिस में जो इस्लामाबाद में अप्लाई की थी, उनका मेरिट ये बनेगा। और जबकि जो जूनियर क्लर्क का मेरिट है वेलफेयर डिपार्टमेंट में, जूनियर क्लर्क का जो वेलफेयर का डिपार्टमेंट है, उसका मेरिट तो उसका टेस्ट मैंने खुद भी दिया है, पर्सनल एक्सपीरियंस है। क्या है? पर्सनल एक्सपीरियंस। उसमें मैथ के क्वेश्चन थे थोड़े से मुश्किल, और वो अटैम्प्ट कर। उर्दू के 7 क्वेश्चन थे, उसमें से 5 तो मेरे ठीक हो सकते हैं, वो ये थे, मैंने देखे थे। उसके बाद जिन्होंने तैयारी किया, क्योंकि कैंडिडेट्स काफ़ी हैं, कैंडिडेट 9200 हैं, इसका मेरिट भी हाई होगा क्योंकि कैंडिडेट्स ज़्यादा हैं, ज़्यादा अप्लाई किया होगा। लेकिन कुछ ऐसे अप्लाई कर देते हैं, वैसे तैयारी नहीं करते इतनी, और अप्लाई कर टेस्ट दे देते हैं सिंपल जो जनरल नॉलेज था। लेकिन जो टेस्ट था वो डिफ़िकल्ट था, ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं, कुछ डिफ़िकल्ट था, इतना आसान नहीं था। तो इसका जो मेरिट है वो हो सकता है 55 से लेकर 55 to 70, क्योंकि ये बड़ा रेशो है ना। अगर तो टेस्ट का लोगों ने तैयारी की, अगर तो जूनियर क्लर्क की तैयारी की हुई लोगों ने, तो 70 तक मेरिट जा सकता है, 9000 सीट्स हैं। लेकिन अगर तैयारी नहीं की, कुछ ने वैसे अप्लाई कर दिया, तो 55 तक मेरिट जा सकता है। लेकिन जिसके मार्क्स बन रहे हैं 55 से 70 के दरमियान, वो उम्मीद रखे कि उसको इंटरव्यू आएगा, उसका टाइपिंग टेस्ट होगा। टाइपिंग टेस्ट होना है इसके बाद, हमारा टाइपिंग टेस्ट होगा 30, दोनों की 30 रिक्वायर है टाइपिंग स्पीड। इस जूनियर क्लर्क की, असिस्टेंट कमिश्नर वाले की भी, और जो वेलफेयर डिपार्टमेंट है इसकी भी 30 टाइपिंग स्पीड हमारे पास जो रिक्वायर है टाइपिंग स्पीड। इसके बारे में अब हमारा टेस्ट हुआ था 1 जून को। तो जो PPSC रिज़ल्ट अपलोड करता है, हमने अप्लाई किया था, तो हमारा 1.5 मंथ 1.5 मंथ लगे थे, टेस्ट आया था हमारा। तो PPSC का रिज़ल्ट इंशाल्लाह ज़्यादा लंबा भी हुआ तो जुलाई के 15 जुलाई के अंदर इसने रिज़ल्ट ने आना है। 15 जुलाई के अंदर। अगर लेट हुआ, क्या करूँ मैं, अगर लेट हुआ रिज़ल्ट हुआ तो 15 जुलाई। अगर उन्होंने मतलब महीना लिया तो फिर 30 जून से 5 जून इनके दरमियान रिज़ल्ट आ जाएगा आपका इंशाल्लाह। लेकिन जुलाई के 15 तक, अगर बहुत लंबा भी हुआ तो जुलाई के 15 तक आएगा, और अगर इतना लंबा ना हुआ तो 30 जून to 5 जून। और जो टाइपिंग टेस्ट में दिन देते हैं आपको PPSC वाले, वो 20 to 25 डेज़ देते हैं टाइपिंग के लिए।
तो जुलाई के एंड में इंशाल्लाह जुलाई के एंड में आपका होगा टाइपिंग टेस्ट। तो इसकी टाइपिंग की प्रैक्टिस आपने अभी शुरू कर देनी है। टाइपिंग टेस्ट आपको होगा जुलाई के एंड में, या अगस्त, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर में जा सकता है, लेकिन चांस कम है। सितंबर में भी जा सकता है, लेकिन चांस से ज़्यादा कम है कि जो इसके एंड में आपका टेस्ट हो जाए टाइपिंग। अब टाइपिंग टेस्ट के बाद जो आपका रिज़ल्ट आएगा उसके बाद 1 मंथ फिर लगेगा, 1 मंथ, क्योंकि PPSC का 6 मंथ लग जाते हैं जॉब के। 1 मंथ के बाद आपको होगा इंटरव्यू, 1 मंथ सितंबर के एंड पे होगा, सितंबर और अक्टूबर के शुरू में, दोनों में इंटरव्यू होगा आपका। ठीक है, अक्टूबर के शुरू में होगा या सितंबर के आपके एंड में इंटरव्यू होंगे। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं, फिर 1 मंथ लगेगा या 1.5 महीना। ठीक है, फिर आपका अक्टूबर नवंबर आ जाएगा, तो नवंबर के आखिर में या दिसंबर के शुरू में आपको कॉल लेटर आएंगे आपकी ज्वाइनिंग। इस दिसंबर के अंडर ही आपकी 30 दिसंबर से पहले आपकी इंशाल्लाह ज्वाइनिंग हो जाएगी। इस साल में जो 30 दिसंबर है, इसके अंदर आपकी ज्वाइनिंग हो जानी है। तो सब हमने तमाम चीज़ें डिस्कस करनी है। सबसे पहले हमने डिस्कस कर लिया कि आपको मेरिट कितना बनेगा, कब टेस्ट हुआ था, कितनी सीटें थी, कितना मेरिट बनेगा, कितनी सीटें थी। फिर हमने रिज़ल्ट के बारे में किया, मेरिट के बारे में किया, कितना मेरिट बनेगा दोनों का। फिर रिज़ल्ट के बारे में किया, कब तक रिज़ल्ट आएगा, आपका टाइपिंग टेस्ट होगा वो कब तक होगा, कितनी स्पीड रिक्वायर है आपकी। फिर हमने बात की है इंटरव्यू की, इंटरव्यू कब होगा। फिर आपने ज्वाइनिंग की है, तो दिसंबर के एंड में मैंने कहा है 30 दिसंबर से पहले आपकी ज्वाइनिंग हो सकती है। तो ये प्रॉपर जो वीडियो है, ये जितने भी लोग हैं जिन्होंने जूनियर क्लर्क का टॉस दिया है, या कोई ग्रुप है आपके व्हाट्सएप ग्रुप है, उनमें यह वीडियो शेयर करें प्रॉपर, ताकि लोग होते हैं बच्चे इंतज़ार कर रहे हैं, लड़कियाँ वगैरह सब इंतज़ार कर रहे हैं कि कब इसका रिज़ल्ट आएगा, ताकि उनकी जो माइंड है वो क्लियर हो जाए कि कब रिज़ल्ट आना है, कब मैं टाइपिंग टेस्ट होना है, कब इंटरव्यू